का काउंटडाउन शुरू। इस तारीख को हो जाएगा मानव सभ्यता का अंत। एक तरफ तो पूरी दुनिया में कोरोना वायरस का कहर बरपा हुआ है, पूरी दुनिया में खौफ है। दूसरी तरफ अंतरिक्ष से भी एक ऐसी तबाही आ रही है जिससे मानव सभ्यता का पूरी तरह से अंत हो सकता है। पूरी दुनिया पर ये खतरा मंडराने लगा है। बड़े बड़े वैज्ञानिकों की नींद उड़ी हुई है और ये तारीख है 29 अप्रैल। अंतरिक्ष से एक एस्ट्रॉयड यानी क्षुद्र ग्रह धरती से टकरा सकता है। इस एस्ट्रॉयड की रफ्तार 31,000 किलोमीटर प्रति घंटा बताई जा रही है। वैज्ञानिकों के मुताबिक ये एस्ट्रॉयड हिमालय जितना बड़ा बताया जा रहा है। नासा ने इस एस्ट्रॉयड के धरती के बेहद करीब से गुजरने की पुष्टि की है। वैज्ञानिकों को आशंका है कि अगर ये एस्ट्रॉयड धरती से टकराया तो महाविनाश होगा। हो सकता है कि दुनिया से पूरी मानव सभ्यता का ही अंत हो जाए। तो क्या वाकई ये खबर दुनिया के लिए इस वक्त सबसे बड़ी चिंता बन गई है? क्या वाकई दुनिया बचाने के लिए हमारे पास सिर्फ 1 महीने का ही वक्त बचा है? तो चलिए आपको बताते हैं इस खबर की पूरी सच्चाई। अरबों साल पहले महाविनाश हुआ था। धरती से तबाही मचाने वाला एस्ट्रॉयड टकराया था। एस्ट्रॉयड के टकराने से डायनासोर युग का अंत हुआ था और 2020 में ऐसा ही डर, ऐसा ही खौफ एक बार फिर से पूरी दुनिया पर मंडराने लगा है। बड़े बड़े वैज्ञानिकों की नींद उड़ी है। सुपर पावर अमेरिका तक घबराया हुआ है क्योंकि नासा ने भी पुष्टि की है कि ऐसा ही एक विशाल एस्ट्रॉयड एक बार फिर से धरती के बेहद करीब से गुजरने वाला है। दुनिया बदल देने वाली ये तारीख 29 अप्रैल हो सकती है। नासा की माने तो फिलहाल चिंता की बात नहीं है, लेकिन कई वैज्ञानिक इसके बाद भी आशंका जता रहे हैं कि अगर इसकी टाइमिंग में कुछ सेकंड का भी अंतर हुआ तो एस्ट्रॉयड धरती से टकरा सकता है और तब बहुत मुमकिन है कि इसके बाद डायनासोर की तरह पूरी मानव सभ्यता का अंत हो जाए। सबसे पहले आपको इस एस्ट्रॉयड का नाम बताते हैं। इसे 52768 1998 IR2 नाम दिया गया है। इसकी रफ्तार 19,000 मील प्रति घंटा है। वैज्ञानिकों को अंदाजा है कि एस्ट्रॉयड माउंट एवरेस्ट जितना विशाल हो सकता है और धरती पर टकराया तो तबाही मच सकती है। 6.6 करोड़ साल पहले जिस एस्ट्रॉयड के धरती पर टकराने से डायनासोर खत्म हो गए थे, उसकी रफ्तार 40,000 मील प्रति घंटा थी। उस वक्त एस्ट्रॉयड की टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि इससे धरती पर जीवन को 3 बार खत्म किया जा सकता था। हालांकि 2020 के इस एस्ट्रॉयड के बारे में कहा जा रहा है कि इसकी रफ्तार डायनासोर युग को खत्म करने वाले एस्ट्रॉयड की आधी है। लेकिन इसी से आप अंदाजा लगाइए कि दुनिया पर अंतरिक्ष से आ रहा ये खतरा कितना बड़ा है और क्यों वैज्ञानिक इसको लेकर ज्यादा चिंतित हैं। इधर कोरोना वायरस भी पूरी दुनिया में अपने पैर पसार रहा है और दूसरी तरफ इस महाविनाश के काउंटडाउन से दुनिया खौफ में है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, साथ ही आपके अपने चैनल हेडलाइंस इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए।